गुड मॉर्निंग। मैं सानिया साई फ्रॉम 9th क्लास गवर्नमेंट हाई स्कूल की तरफ से मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमें हाई कप क्यों आता है। ये एक गतिविधि के माध्यम से। ये देखिए, ये श्वसन तंत्र का मॉडल है। ये दो गुब्बारे मेरे फेफड़े हैं और ये डायफ्राम है। जब डायफ्राम नीचे की तरफ जाता है, ये देखिए, तो फेफड़े फूल जाते हैं, यानी यह अंतःश्वसन है। जब डायफ्राम ऊपर की तरफ जाता है तो फेफड़े सिकुड़ जाते हैं, ये बाह्य श्वसन है। ठीक इसी तरह डायफ्राम के पास में ही मेरा वो आमाशय पड़ा है। जब हम कुछ ऐसा खाना खा लेते हैं जिससे कि हमारा आमाशय इरिटेट हो जाता है, तो वह डायफ्राम के ऊपर बल लगाता है और डायफ्राम ऊपर की ओर होता है। ये देखिए, ऐसे बल लगाता है तो डायफ्राम ऊपर की ओर होता है, तो फेफड़े सिकुड़ जाते हैं और बहुत सारी हवा हम बाहर निकालते हैं। इस तरह हमें हाई कप आता है, यानी हमें इस तरह हिचकी आती है। हमने इस गतिविधि के माध्यम से यह समझा है कि हमें हाई कप यानी हिचकी क्यों आती है। थैंक यू। जय हिंद।